नमस्ते बच्चों। प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 बर्ड्स यानी पक्षियों के नाम। हम जानेंगे इन्हें इंग्लिश, हिंदी और गुजराती में क्या कहते हैं। देखो बच्चों, ये स्पैरो है। इसे हिंदी में गौरैया कहते हैं, गुजराती में चकली कहते हैं। गौरैया छोटे छोटे घोंसले बनाती है। प्यारे बच्चों, ये पिजन है। इसे हिंदी में कबूतर कहते हैं, गुजराती में कबूतर कहते हैं। कबूतर अपने घर का रास्ता पहचान सकता है। देखो बच्चों, ये पैरट है। इसे हिंदी में तूता कहते हैं, गुजराती में पोपट कहते हैं। तूता इंसानों की आवाज की नकल कर सकता है। प्यारे बच्चों, ये पीकॉक है। इसे हिंदी में मोर कहते हैं, गुजराती में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। देखो बच्चों, ये ईगल है। इसे हिंदी में चील कहते हैं, गुजराती में गरुड़ कहते हैं। चील बहुत ऊंचाई तक उड़ सकती है। प्यारे बच्चों, ये आउल है। इसे हिंदी में उल्लू कहते हैं, गुजराती में घुवड़ कहते हैं। उल्लू रात में बहुत अच्छी तरह देख सकता है। देखो बच्चों, ये पेंगुइन है। इसे हिंदी में पेंगुइन कहते हैं, गुजराती में पेंगुइन कहते हैं। पेंगुइन उड़ नहीं सकते, लेकिन बहुत अच्छे तैराक होते हैं। प्यारे बच्चों, ये स्वॉन है। इसे हिंदी में हंस कहते हैं, गुजराती में हंस कहते हैं। हंस लंबे समय तक पानी में तैर सकता है। देखो बच्चों, ये डक है। इसे हिंदी में बत्तख कहते हैं, गुजराती में बतख कहते हैं। बत्तख के पैरों में जाली होती है, जिससे वो आसानी से तैरती है। प्यारे बच्चों, ये रूस्टर है। इसे हिंदी में मुर्गा कहते हैं, गुजराती में कुकड़ो कहते हैं। मुर्गा सुबह सुबह बांग देता है। देखो बच्चों, ये hen है। इसे हिंदी में मुर्गी कहते हैं, गुजराती में मर्गी कहते हैं। मुर्गी अंडे देती है। प्यारे बच्चों, ये फ्लेमिंगो है। इसे हिंदी में राजहंस कहते हैं, गुजराती में सुरखाब कहते हैं। फ्लेमिंगो का रंग गुलाबी होता है। देखो बच्चों, ये क्रो है। इसे हिंदी में कौवा कहते हैं, गुजराती में कागड़ो कहते हैं। कौवा बहुत बुद्धिमान पक्षी माना जाता है। प्यारे बच्चों, ये डव है। इसे हिंदी में फाख्ता कहते हैं, गुजराती में फाख्ता कहते हैं। फाख्ता शांति का प्रतीक मानी जाती है। देखो बच्चों, ये बैट है। इसे हिंदी में चमगादड़ कहते हैं, गुजराती में चामा चिड़ियों कहते हैं। चमगादड़ रात में सक्रिय रहता है। प्यारे बच्चों, ये ऑस्ट्रिच है। इसे हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं, गुजराती में शाहमृग कहते हैं। शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। प्यारे बच्चों, ये किंगफिशर है। इसे हिंदी में राम चिरैया कहते हैं, गुजराती में कलकलियो कहते हैं। ये पक्षी पानी में गोता लगाकर मछली पकड़ता है। देखो बच्चों, ये मकौ है। इसे हिंदी में मकाओ तोता कहते हैं, गुजराती में मकाओ कहे छी। मकाओ के पंख बहुत रंग बिरंगे होते हैं। प्यारे बच्चों, ये वुडपेकर है। इसे हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं, गुजराती में लक्कड़ खोद कही छी। कठफोड़वा पेड़ों पर तेजी से चोंच मारता है। देखो बच्चों, ये हमिंग बर्ड है। इसे हिंदी में हमिंग बर्ड कहते हैं, गुजराती में हमिंग बर्ड कहते हैं। ये पक्षी अपने पंख बहुत तेजी से फड़फड़ाता है। वाह बच्चों, आज हमने सीखे 20 बर्ड्स के नाम।